ये एक एलजी कंपनी का सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है, जिसका इशू है कि ये इसका ड्रायर जो है वो नहीं चल रहा है। तो उसको रिपेयर करेंगे। मतलब मोटर में पावर आ रहा है, मोटर वाइब्रेट कर रहा है, मगर ड्रायर घूम नहीं रहा है। तो उसको चेक करेंगे किस कारण ये हो रहा है। तो आप लोग अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आज हम टेक्निकल सर्विस को और बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे तमाम नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। तो शुरू करते हैं। तो ये देख रहे हैं, ये एलजी कंपनी का सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है, जिसका जो ड्रायर है इसका घूम नहीं रहा है। तो उसको निकालेंगे बाहर कि इसका क्या इशू है, मोटर ख़राब है या इसका जो बफर है वो ख़राब है। तो यहाँ पर चालू करके जब देखें, मतलब चल नहीं रहा है। यहाँ पे क्या हुआ है कि बूस्ट बूस्ट जो है बूस्ट ही घूर रहा है साथ में, मतलब बूस्ट थमा रहना चाहिए बफर के अंदर में जो बूस्ट होता है वो। और यहाँ पर देख रहे हैं बूस्ट जो है फिक्स हो चुका है शेफ्ट के साथ। मतलब इसका जो प्रॉब्लम है वो सील का है, मतलब वाटर सील बोल सकते हैं या बफर। तो उसको रिप्लेस करेंगे। तो उसको रिप्लेस करने से पहले इसका दो पार्ट में अलग करना पड़ता है मशीन को, एक राइट साइड एक लेफ्ट साइड। तो देख रहे हैं दोनों, ये जो है यहाँ पर निकल आ चुका है यहाँ पे। तो ये जो बफर देख रहे हैं, ये बफर मतलब फंसा हुआ है शाफ्ट के साथ। इसको नया साथ रिप्लेस करेंगे। देख सक रहे हैं नया ला चुके हैं। तो दोनों में फ़र्क यही है कि ये वाला जो पुश है और जो लाए हैं वो थ्रेड वाला है। थ्रेड वाला लगाना बहुत ही आसान है और पुश वाला लगाना बहुत ही मुश्किल। इसको देख रहे खोलने में थोड़ा दिक्कत आता है बफर को, क्योंकि बहुत ही टाइट फिटिंग रहता है। तो यहाँ पर देख रहे हैं दो पे स्क्रू ड्राइवर की सहायता से और प्लास की स्क्रू ड्राइवर की सहायता से इसको खोले हैं। तो खुल चुका है यहाँ पे। अब इसको बाहर निकालेंगे। देख रहे हैं ये जो बफर है ये शेफ्ट के साथ फिक्स हो चुका है एकदम। इसका मतलब इसको मतलब जंग लग के बैठ गया है। तो इसको पूरा रिप्लेस करेंगे तभी जाके ये सही होगा। तो ये एलजी कंपनी का जो वॉशिंग मशीन है ये बहुत अच्छा वॉशिंग मशीन है, मतलब सेमी ऑटोमेटिक है। और इसका लाइफ है लगभग अभी तक ये 10 साल पुराना हुआ होगा। तो 10 साल बाद पहला बार ही इसमें कोई इशू आया है। देख रहे हैं इसको खोलने में ना थोड़ा दिक्कत आता है। तो इसको क्या करें, यहाँ पर तो WD-40 में हम लोग के पास नहीं है। तो इसको खोलने के लिए यहाँ पे सरसों का तेल इस्तेमाल किया जा रहा है, जैसे कि इसके अंदर में थोड़ा सा स्लिप आ जाए और खोलने में आसानी हो। देख रहे हैं इसको बहुत मुश्किल से ही निकल रहा है। इसको निकाल लेंगे आराम से। उसके बाद इसको थोड़ा सा सीस कागज से रब कर लेंगे।